everyone. Now in this session we are going to discuss about the gnathostomata. Gnathostomata we already have discussed, means the organism should have a jaws with them. Okay, in gnathostomata the first superclass we are going to discuss about is Pisces. Okay, so Pisces ke bare mein thoda bahut discussion hum already iske pehle session mein kar chuke hain. Now we'll discuss their classes, right? Classes कौन से हैं? Chondrichthyes and Osteichthyes. ये दोनों चीजें हम compare करके पढ़ेंगे. Chondrichthyes and Osteichthyes अगर compare करके पढ़ोगे तो that would be a very helpful for you all in terms of understanding and in terms of you can, and उसके साथ साथ exam में अगर question आया तो उसको भी आप अच्छे से read कर सकते हो. First we'll discuss the characteristic of Pisces and then we'll discuss its classes. True fishes we'll consider in the Pisces. And Pisces means we already have discussed it should have a two chamber heart. They are cold blooded animal. Their main habitat would be aquatic. But these are the main characteristic of Pisces. But at the same time, we also have to learn the number of characteristic of Pisces, right? These are the general characteristic of true fish. Like here you can see the diagram. इसमें बहुत सारे fins होते हैं. Like उनको हमारे जैसे legs and hands नहीं होते हैं. Instead of that, they have, yes, they also have a legs and hands, but in terms of fins, उनके पास fins होते हैं. Because fins would responsible for, or fins would be, you can say, helpful for the swimming or locomotion. ठीक है? So now see, they are the cold-blooded animal. Very first point that you all have to remember, they are cold-blooded animals. ठीक है? Their body has divided into head, trunk and tail. नेक नहीं होता है. Head होगा, देखो head है, trunk है और then tail वाला part है. Neck is absent here. ठीक है? Make a point of it. Generally, आपने सबने fish देखा ही होगा. Fish के पास दो आईज होती है विद निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन. मतलब आई जब ओपन होती है तो एक कवरिंग भी स्लाइड होता है उसके साथ ओपनिंग एंड क्लोजिंग में. सो वो जो मेम्ब्रेन होता है वो उसको वाटर में आईज का ओपन एंड क्लोजिंग में हेल्प करता है. ठीक है. नेक्स्ट इज ईयर भी दो होने चाहिए, दो नॉस्ट्रिल होंगे उसको, राइट. फिर उसके बाद है गिल स्लिट्स. गिल स्लिट्स वी ऑलरेडी हैव सीन, they are responsible for the respiration. So yes, ये तो true fish है, इसमें वो होना चाहिए. Next is gills. Sometimes gills have a covering. Gills के ऊपर covering होती है and the covering is called as operculum. Always remember this. अगर कोई fish है और उसके पास gill है और उसके पास gill को cover करने वाला cover है तो that should be the operculum. Okay? Fins. दो टाइप के फिन्स होते हैं, पेल्विक एंड पेक्टोरल. सी यू कैन सी द डायग्राम हियर. पेल्विक फिन्स हो गए ये और पेक्टोरल फिन्स हो गए ये. सो पेल्विक एंड पेक्टोरल फिन्स आर देयर. फिन्स जैसे लोकोमोशन में उनको मूव करते हैं, स्विम में उनको मूव करते हैं, राइट. फिर उसके बाद है जनरली फिश के बॉडी पे स्केल्स होते हैं. स्केल्स मतलब ऐसे ऐसे स्केल्स होते हैं, देखा होगा ना आपने. बट बहुत सारे फिश के पास स्केल्स नहीं भी होता है, स्मूथ होता है. But most of them would have a scales. अगर किसी के body में scale है तो उसको हम scaly fish बोल सकते हैं. We'll see that in Chondrichthyes and Osteichthyes. तो किसी के पास most of the fish would have a scale, और हो सकता है या नहीं भी हो सकता है. And generally sexes इसमें separate होते हैं. Usually they are oviparous. Oviparous and viviparous generally found in this. Oviparous मतलब egg-laying creatures. Oviparous मतलब कैसे याद रखोगे? Egg-laying. ये एग ले करते हैं. विविपैरस मींस लाइक दे आर नॉट लेइंग एग्स, दे आर डायरेक्टली गिविंग बर्थ टू देयर यंग वंस लाइक अस ह्यूमन बीइंग. डायरेक्टली उनके जैसा दिखने वाला यंग वंस को बर्थ देता है तो दिस इज विविपैरिटी. और एग से हैच होके उनके यंग वंस प्रोड्यूस होंगे, दिस इज द कंडीशन कॉल्ड ओविपैरस. सो दीज आर द बेसिक कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पाइसेस. जस्ट राइट इट डाउन. नाउ वंस यू अंडरस्टैंड द पाइसेस देन इट्स अ सुपर क्लास, राइट. Once you understand the Pisces as a super class, now we'll discuss its two classes, Chondrichthyes and Osteichthyes. Difference करके पढ़ेंगे, differentiating point करके पढ़ेंगे. I would suggest you all कि आपके notebook में भी वैसा ही differentiating करके लिखिए and समझिए, तो आपको थोड़े कम time में ज्यादा effective study आप कर पाओगे इसका. Okay? So the first point is their endoskeleton is cartilaginous. Endoskeleton मतलब इंटरनल स्केलेटन. एंडो मतलब टू एन. इंटरनल स्केलेटन वुड बी विद द कार्टिलेजिनस मटेरियल, और कार्टिलेज से बना होता है. सो एंडो स्केलेटन इज कार्टिलेजिनस, याद रखिए. दिस इज द मेजर डिफरेंशिएटिंग पॉइंट.
एंड हियर इट्स द ऑस्टिकथेस बोनी एंडोस्केलेटन, बोन से बना होता है. ठीक है, सो पहला पॉइंट समझ में आ गया आपको. नाउ द सेकेंड पॉइंट, इन टर्म्स ऑफ देयर स्किन पे स्केल्स होते हैं, कुछ बहुत माइन्यूट होते हैं, बहुत एंटेंगल्ड होते हैं एक दूसरे के साथ. अगर आपने फिश देखा होगा, अलग अलग फिश देखे होंगे तो, और कुछ माइन्यूट से होते हैं ऊपर से ऐसे, कुछ ऐसे होते हैं जो कि थोड़े स्प्रेडेड फॉर्म में होते हैं. सो ये देखो, स्किन काफी टफ होता है इसका, कॉन्ड्रेक्टिस का. दे हैव अ माइन्यूट स्केल्स, ये माइन्यूट होते हैं, उनको बोला जाता है प्लैकॉइड स्केल्स. याद रखिए, प्लैकॉइड स्केल्स. यहां यहां स्केल्स होते हैं या फिर नहीं भी होते हैं कुछ कुछ ऑस्टिकथिस में, बट इफ प्रेजेंट दे शुड बी ऑल्सो इन द फॉर्म ऑफ साइक्लॉइड एंड टीनॉइड स्केल. ठीक है, साइक्लॉइड एंड टीनॉइड स्केल. ओके, नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इन टर्म्स ऑफ देयर यू कैन से माउथ कहां लोकेटेड होता है इनके बॉडी में. सो यहां जो माउथ होता है वो वेंट्रली प्लेस होता है. ठीक है, अगर आप इसका डायग्राम देखते हो तो आपको क्लियरली इसका डिफरेंस विजिबल हो जाएगा. एंड हियर इज अ टर्मिनली, टर्मिनली मतलब एक टर्मिनल पे होता है, फ्रंट वाले पार्ट पे होता है, ये थोड़ा सा साइड में होता है. सो दिस इज द माउथ का पार्ट, टर्मिनली प्लेस्ड एंड वेंट्रली प्लेस्ड. नेक्स्ट इज गिल्स, गिल्स लिड्स जो होते हैं या गिल्स होते हैं, ये हमने पढ़ा है फॉर द मिनट ऑफ रिस्पिरेशन, राइट. सो गिल्स लिड्स विदाउट कवरिंग होता है, गिल स्लिट्स यहाँ विदाउट कवरिंग होता है. लेकिन हमने अभी पढ़ा गिल स्लिट्स का कवर होता है, उसको क्या बोलते हैं, ओपरकुलम बोलते हैं. तो यहाँ याद रखिए, गिल स्लिट्स विदाउट ओपरकुलम, मतलब इसके गिल्स जो है इनको कोई कवरिंग नहीं है. इसमें कॉन्ड्रेक्टिस में नो ओपरकुलम इज देयर, और ओपरकुलम इज एब्सेंट, ऐसा भी लिख सकते हो आप. बट ऑन द अदर हैंड इट हैज अ फोर पेयर्स ऑफ गिल स्लिट्स, इसके पास फोर पेयर्स ऑफ गिल स्लिट्स है With operculum, with operculum. So यहां operculum है, मतलब gills के पास ऊपर से cover है. ठीक है, okay. Now here air bladder is absent. Air bladder मतलब वो उसको क्या करता है, buoyancy maintain करने के लिए, swim करने के लिए, और buoyant force maintain करने के लिए होता है. सो एयर ब्लैडर का मतलब क्या होता है, ब्लैडर जैसा स्ट्रक्चर है जिसमें एयर जाके स्टोर होगा, उसको बयांस फोर जो होता है वाटर का, उसको मेंटेन करने में हेल्प करेगा. बट इसके पास वो एब्सेंट होता है, किसके पास, कॉन्ट्रैक्टिस के पास, द एयर ब्लैडर इज एब्सेंट. अगर इनके पास एयर ब्लैडर एब्सेंट है तो दे हैव टू कंटिन्यूअसली स्विम इन ऑर्डर टू अवॉइड द सिंकिंग. तो इनको क्या करना पड़ता है, कंटिन्यूअसली है स्विमिंग करना पड़ता है, अगर नहीं करेंगे तो सिंक हो जाएंगे, बिकॉज उनके पास कोई एयर रिजर्वायर नहीं है इन द फॉर्म ऑफ एयर ब्लैडर. ऑन द अदर हैंड एयर ब्लैडर इज प्रेजेंट, देखिए एयर ब्लैडर प्रेजेंट है इसके पास, सो ये टाइमिंग के लिए स्विमिंग बंद भी कर देता है तो भी इसको कोई हार्म नहीं होगा या सिंक नहीं होगा. ठीक है, नेक्स्ट हार्ट इज टू चैम्बर, अगेन हार्ट इज टू चैम्बर बिकॉज दे आर द क्लासेस ऑफ सुपर क्लास स्पाइसेस, और पाइसेस में दो चैम्बर हार्ट होता है, वन इज वेंट्रिकल वन इज ऑरिकल. ओके, कोल्ड ब्लडेड एनिमल है, दोनों भी कोल्ड ब्लडेड है. कोल्ड ब्लडेड मतलब दे आर नॉट एबल टू, यू कैन से, रेगुलेट देयर टेम्परेचर विद द एक्सटर्नल एनवायरमेंट, सो दे लैक द कैपेसिटी टू रेगुलेट देयर बॉडी टेम्परेचर. सो ये जो सिक्स एंड सेवेंथ वाला पॉइंट है, दीज टू पॉइंट आर कॉमन फॉर कॉन्ड्रेक्टिस एंड ऑस्टिकथिस, ये दोनों पॉइंट कॉमन है बिकॉज दे बिलोंग्स टू द सेम सुपर क्लास पाइसेस, और पाइसेस के ये कैरेक्टरिस्टिक है. नेक्स्ट एंड वेरी इंपॉर्टेंट इज इंपॉर्टेंट, इन केस ऑफ मेल्स इन कॉन्ड्रेक्टिस दे हैव अ क्लैस्पर्स, उनके पेल्विक फिन्स जो होते हैं, अभी हमने डायग्राम पढ़ा, पेल्विक फिन्स पे क्लैस्पर्स होते हैं. क्लैस्पर्स यूजफुल टू होल्ड द फीमेल एट द टाइम ऑफ कॉपुलेशन. ठीक है, so claspers would be responsible for holding female at the time of copulation, fertilization, right? But here claspers are absent, यहां कोई male fish के पास claspers नहीं होता है जो कि कॉन्ड्रेक्टिस male के पास होता है. Fertilization is internal, so देखो मैंने हमेशा आपको बोला है एक character याद रखो, उसके dependent characters आपको याद हो जाएंगे. Because now the male has a claspers to hold the female while copulation, so the fertilization internal hona expected hai, right? And the claspers are absent, the fertilization external hona bhi expected hai, because males do not have the claspers to hold the female while fertilization or copulation.
सो ये दोनों भी कैरेक्टर एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, ऐसे याद रखिए. सेक्सेस आर सेपरेट, दिस इज ऑल्सो अ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक, दोनों में सेम कैरेक्टरिस्टिक है. दिस इज ऑल्सो द कॉमन, ये 11 कैरेक्टरिस्टिक में से 3 कैरेक्टरिस्टिक ऐसे है जो कि कॉमन है दोनों में. नेक्स्ट इज विविपैरस, बिकॉज इट्स फर्टिलाइजेशन इज इंटरनल, तो आप इन अ वे याद रख सकते हो दे आर विविपैरस. दे आर ओविपैरस बिकॉज फर्टिलाइजेशन इज एक्सटर्नल, ये तो डायरेक्ट याद रख सकते हो, बिकॉज फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल है तो ओविपैरस होना एक्सपेक्टेड है, बट इनकी डेवलपमेंट डायरेक्ट होती है. डेवलपमेंट इनडायरेक्ट नहीं है, डेवलपमेंट इज द डायरेक्ट डेवलपमेंट इन टर्म्स ऑफ ऑस्टेसिस. सो आपको ये दोनों भी बहुत अच्छे से याद रखने हैं. एंड अभी हम इसके कुछ एग्जाम्पल्स पढ़ेंगे विद देयर स्पेशल पावर्स, एंड वन मोर पॉइंट आई हैव स्किप हियर जो कि हम अभी पढ़ेंगे. ओके, नाउ द वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इज द इन टर्म्स ऑफ देयर टेल फिन, मतलब टेल जो होता है यहाँ असिमेट्रिकल होता है. असिमेट्रिकल मतलब हेटेरो, हेटेरो मतलब डिफरेंट. नाउ सी, लुक एट दिस स्ट्रक्चर वेरी केयरफुली, दोनों सेम नहीं होने चाहिए, एक बड़ा है तो एक छोटा होना चाहिए, लाइक दिस. ऐसा हो सकता है या फिर ऐसा हो सकता है, सो देयर शुड नॉट बी द सेम. हेटेरो मतलब डिफरेंट, तो टेल फिन जो होता है, काउडल फिन जो होता है, दिस शुड बी द डिफरेंट इन नेचर, नॉट सेम. बट होमो मीन सेम, दोनों सेम होंगे, यहाँ सेम स्ट्रक्चर होगा. इस डायग्राम हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है. नाउ सम ऑफ द मेजर एग्जाम्पल्स जिसपे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, सो ये एग्जाम्पल्स आपको याद रखने पड़ेंगे. कैसे याद रखेंगे, मैं आपको ट्रिक्स भी बताऊंगी, बट पहले एग्जाम्पल आप खुद अपने लेवल पे याद करना सीखिए. स्कॉलियोडॉन डॉग फिश, द स्कॉलियोडॉन द नेम डॉग फिश, ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं, ब्रैकेट वाला और ब्रैकेट के साइड वाला भी. रिस्टिस का नाम याद रखना है, सॉफिश, राइट. देन कार्कैरोडॉन का नाम याद रखना है, शार्क, द ग्रेट व्हाइट शार्क. याद रखिए, बहुत से बच्चे कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं यहाँ, बिकॉज हमें लगता है शार्क है, बहुत स्ट्रांग है, इंसानों को खाता है, बहुत सारी चीजें इसके बारे में डेंजरस चीजें हमको पता होती है, लेकिन सरप्राइजिंगली इट्स अ कार्टिलेजिनस फिश, ये बोनी फिश नहीं है. बहुत सारे बच्चे यहाँ कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं. रिमेम्बर दिस थिंग, द ग्रेट इंडियन शार्क कम्स अंडर द कॉन्ड्रिक्थिस, इस पे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं. ट्रिगैंड स्टिंग रे होता है इसके पास, मतलब ये पॉइजन स्टिंग होता है खुद के डिफेंस के लिए, मतलब खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए फ्रॉम द प्रेडेटर. दे हैव इलेक्ट्रिक ऑर्गन जो कि शॉक देते हैं, टॉर्पेडो के पास होता है, ये है ना इंटरेस्टिंग. नेक्स्ट इज, यहाँ देखो, यहाँ कैटेगरीज है, कुछ मरीन होंगे, कुछ फ्रेश वाटर होंगे और कुछ एक्वेरियम के लिए यूज किए जाते हैं बोनी फिशेस. सो मरीन होता है एक्सोसीटस जो कि फ्लाइंग फिश, उसका नाम है. फिर उसके बाद है हिप्पोकैम्पस जिसको हम सी हॉर्स बोलते हैं, देखा होगा ये सबने. फ्रेश वाटर में लैबियो एंड कैटला, ये बहुत ही कॉमन फिश है. क्लैरियस ऑल्सो जो कि आपने देखा होगा. फिर उसके बाद है एक्वेरियम में फाइटिंग फिश जिसको बेटा बोला जाता है, बेटा है इसीलिए फाइट करता है, ऐसे याद रखिए, बेटा मतलब फाइटिंग फिश. एंड टेरोफाइलम मतलब एंजल फिश. सो बेसिकली दैट वाज ऑल अबाउट द डिफरेंशिएशन ऑफ कॉन्ड्रिक्थिस एंड ऑस्टिक्थिस. ऐसा कि ऐसा ही आपको याद रखना है, नोटबुक में लिखना है, और इसमें क्वेश्चन आया 2-3 मार्क्स का, तो सारे के सारे पॉइंट्स लिख के आने हैं. एक भी मार्क इस क्वेश्चन में आपसे लूज नहीं होना चाहिए, नीट के लिए भी इंपॉर्टेंट है, बोर्ड के लिए भी इंपॉर्टेंट है. सो ये था हमारा डिफरेंशिएशन ऑफ कॉन्ड्रिक्थिस, ऑस्टिक्थिस एंड पाइसिस के कैरेक्टर्स हमने पढ़े. इफ एनी डाउट यू कैन लेट मी नो इन कमेंट सेक्शन, एंड सी यू इन नेक्स्ट सेशन. थैंक यू.